गाइस, अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर आप वोल्केनो यानी कि ज्वालामुखी के बीच फंस जाओ और आपके पास कोई ऑप्शन ना हो बचने का, तो आप क्या करोगे? आप में से बहुत लोगों का यही जवाब होगा, हम रोते चिल्लाते अपने अंतिम पलों को देख रहे होंगे। मगर मैं आपसे कहूं कि आप बच सकते हो तो आपका क्या रिएक्शन होगा? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। ऐसा ही कारनामा एक इंसान के साथ हुआ जो ज्वालामुखी के बीच फंसा हुआ था और उसके बचने का कोई उम्मीद भी नजर नहीं आ रही थी, मगर उसने ऐसा करा जिसे देखकर उसके साथ वाले हैरान हो गए और वो बच गए। अब वो ऐसा क्या किया वो आपको स्काई फायर नाम की मूवी के लास्ट सीन में दिखाया गया है। तो अब देर किस बात की, देखना ना भूलें। और अगर आपने वो सीन देखा है तो कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।